हाय दोस्तों, मैं सचिन आज फिर लेकर आया हूँ क्रेटा 2020 की नई वीडियो। आज इस वीडियो में आपको मैं दिखाऊंगा। काफ़ी कुछ मेरे व्यूवर्स का कंसर्न था कि माइलेज का क्या कुछ है। अभी जैसे जैसे पुरानी होती है गाड़ी, क्या कुछ माइलेज रहेगी फर्स्ट सेकंड सर्विस के बाद। सो आज मैं वो सारे डाउट क्लियर करने के लिए एक वीडियो लेकर आया हूँ। जो मैं अभी तक का एक्सपीरियंस है वो शेयर कर रहा हूँ दोस्तों। अभी आपके सामने देख सकते हैं आप, ये माइलेज दिखा रही है 28.2 की, जो कि एक एसयूवी के लिए बहुत बड़ी माइलेज है। अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे मैंने अटेन की है। 31 किलोमीटर चल रही है अभी अभी जो इंटरवल चल रहा है मेरा 31 किलोमीटर का है, उसके अंदर 28 की माइलेज। सो मैं वो बताता हूँ कैसे मैंने अचीव की है। तो उसके लिए कुछ एक टेक्निक्स है, वो मैं बताता हूँ आपको। आरपीएम है जो, वो आप बिल्कुल रखो 1500 आरपीएम तक। अगर आप 1500 आरपीएम तक रखोगे तो आप 27-28 की माइलेज ले सकते हो। अब काफ़ी व्यूवर्स को ये भी डाउट होगा कि ये सस्पेक्टेड होगी माइलेज की एक्चुअल में दे रही है नहीं दे रही है। सो उसके लिए भी मैं एक टेस्ट कर चुका हूँ। उसके लिए मैं फ्यूल टैंक टॉप टू बॉटम तक मैं करके देख चुका हूँ। उसमें आपकी माइलेज जो ये शो करता है उसके नियर अबाउट रहती है। 1-2 किलोमीटर का तो मैं मानता हूँ, 2 किलोमीटर का डिफरेंस रहता है, बट नियर अबाउट सेम होती है। सो ऐसा कुछ नहीं है कि गलत माइलेज दिखाती है, वो बिल्कुल सही माइलेज दिखाती है। तो इसके अकॉर्डिंग जो ये 28 की दिखा रही है, तो मतलब 25-26 इजीली दे रही है। सो अब ये कैसे अचीव की जाती है वो मैं बताता हूँ आपको। आरपीएम, इंजन को जस्ट फ्यूल इंजेक्शन का पता है। वो जितना आप एक्सेलरेटर दबाओगे उतना फ्यूल इंजेक्ट करेगा, और फ्यूल इंजेक्ट जितना ज़्यादा होगा उतनी माइलेज आपकी डिक्रीज़ होती जाएगी। सो अगर आपको माइलेज अचीव करनी है तो एक्सेलरेटर कम रखो, आरपीएम कम रहेगा, गियर अप रखो, तो उस केस में माइलेज अच्छी देगी। अगर नॉर्मल आप चलाते हो, जो गियर शिफ्टिंग का सिंबल आता है वो भी आपका समथिंग 1500-1600 आरपीएम के पास ही आता है, जो क्रेटा डिफाइन किया हुआ है हुंडई ने। उसके अकॉर्डिंग अगर माइलेज आपको लेनी है दोस्तों, तो 1500 आरपीएम तक रखो। माइलेज ज़बरदस्त है इस गाड़ी की, कोई इशू नहीं है माइलेज का। डीजल के केस में एक सीएनजी गाड़ी देती है उतनी माइलेज मैं इसमें डीजल में अचीव कर रहा हूँ। और ऐसा कुछ नहीं है कि ये एक टाइम की शो कर रहा है, ये कंटिन्यू मैं आपके सामने लाइव चल रहा हूँ और इसमें ये कंटिन्यू यही माइलेज दे रही है। दोस्तों, माइलेज को इजीली अचीव कर सकते हो। बस चलाने की स्टाइल पे है कि गियर स्टार्टिंग में जब आप गाड़ी का पिकअप उठा रहे हो उस टाइम पे हैवी एक्सेलरेटर रखोगे तो उस केस में कम माइलेज देगी। आरपीएम कंट्रोल रखो, माइलेज अपने आप निकल के आएगी। कोई टाइम का ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता। अभी भी देखो 80-90 चल रही है इजीली। तो 80 की स्पीड पे अभी ये माइलेज 28.8 की पहुंच गई है। 28.8 की माइलेज दोस्तों ये 80 की स्पीड पे दे रही है। माइलेज का कोई कंसर्न नहीं है। अभी तक 9000 किलोमीटर चल चुकी है। मैं वो भी एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। जैसे स्टार्टिंग में ली थी मैंने, उस टाइम पे माइलेज इसकी काफ़ी कम थी। मेरे को भी डाउटफुल था कि जो कंपनी क्लेम कर रही है 22.4 वो शायद कभी भी नहीं देगी। उस टाइम ये 16-17 मैक्सिमम दे रही थी, बट धीरे धीरे जैसे जैसे ट्यूनिंग इसकी होती जा रही है वैसे वैसे इसकी माइलेज बढ़ती जा रही है। अभी ये 28.78 की माइलेज शो कर रहा है। वो इसीलिए कर रहा है कि 9000 किलोमीटर चल चुकी है। सेकंड सर्विस मैंने इसकी जल्दी करा ली थी, अभी 8800 पे करा दी थी इसकी सर्विस, क्योंकि मेरे को कहीं लंबा जाना था इस करके। अभी सेकंड सर्विस के बाद इसकी माइलेज काफ़ी इम्प्रूव हुई है। और कंट्रोलिंग और वो सब मैं पिछली वीडियोस में बता चुका हूँ, परफेक्ट है। और अभी तक 9000 किलोमीटर पे जो अभी तक का एक्सपीरियंस रहा है उसमें सब कुछ बिल्कुल प्रॉपर जैसा नई में था वही है। पिकअप वगैरह सब कुछ वही है। बस जो थोड़ा सा जो इंटरनल पार्ट्स की वो साउंड है वो हल्की सी लगी है मेरे को, कि कुछ एक जैसे डैशबोर्ड से तो नहीं आ रही है, बट जो विंडोज़ की जो मैंने उसमें ये भी है कि मैंने आफ्टर मार्केट काफ़ी कुछ काम करवाया था, डैम्पिंग वगैरह, तो शायद मे भी उस वजह से हो सकती है, थोड़ा बहुत साउंड है। बाकी उसके अलावा एक एबीएस का साउंड है, वो सबके लिए कॉमन है एबीएस का, वो बड़ा इरिटेटिंग साउंड है। उसके रिगार्डिंग मैंने इनके रिप्रेजेंटेटिव से भी बात की है। उनका ये कहना है कि सर वो हर गाड़ी में है, एबीएस का साउंड वो ज़रूर आएगा। जिस टाइम पे किसी जर्क वगैरह में या सडन ब्रेक दबाते हैं तो उस टाइम पे एबीएस का साउंड आता है, वो हर एक गाड़ी में है, वो कॉमन है। उसको लेके परेशान ना हो। और उसके अलावा बात करूँ तो दोस्तों, माइलेज और हर चीज़ में परफेक्ट है। माइलेज के लिए बिल्कुल बेझिझक लेके गाड़ी ले सकते हैं आप क्रेटा। और दूसरा, कई कंफ्यूज है मेरे व्यूवर्स की क्रेटा ईएक्स लेनी चाहिए पेट्रोल या फिर डीजल ई लेनी चाहिए। तो दोस्तों उसके लिए मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि अगर आप डीजल ई लेने जा रहे हैं तो आप ये ध्यान रखें कि आपका रन अगर 2000 किलोमीटर से ज़्यादा है तो आप डीजल ई के लिए जा सकते हैं दोस्तों। अगर 2000 से कम है तो आप बिल्कुल ईएक्स पेट्रोल के लिए जाएँ। और दिल्ली एनसीआर से है तो और भी ये प्लस पॉइंट है कि आप ईएक्स पेट्रोल के लिए जाएं, क्योंकि वहाँ पे 10 साल के लिए है डीजल और पेट्रोल 15 साल के लिए है।
सो दोस्तों अभी ये 29.1 की माइलेज आ गई है। तो आप बिल्कुल डीजल ई के लिए जा सकते हैं अगर आपका 2000 से ज़्यादा रन है तो, क्योंकि कॉस्ट का 180 का डिफरेंस है। और बाहर आफ्टर मार्केट एसेसरीज़ आप मैक्सिमम 50-60 हज़ार में जो करा सकते हैं। स्टीरियो वगैरह का डिफरेंस है, स्टीरियो और सार्फिन एंटीना को बाहर से लगवा ही सकते हैं। सो और उसके अलावा एक्सपीरियंस शेयर करूँ तो दोस्तों बिल्कुल साइलेंट है, अभी तक कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आई है। खूब मैं रफ भी चलाता हूँ गाड़ी को, फिर भी अभी तक किसी तरह की कोई अबनॉर्मल साउंड या किसी तरह की कोई और इशू अभी तक कुछ नहीं आया है। बिल्कुल परफेक्टली चल रही है और एक फैमिली कार, अच्छी फैमिली कार है और इवन यूथ जनरेशन के लिए आई थिंक बेस्ट है। किया सेल्टोस से फार बेटर है, कोई इशू नहीं है अभी तक क्रेटा में। ये था मेरा एक्सपीरियंस अभी तक का दोस्तों, जो 9000 किलोमीटर चली है उसका एक्सपीरियंस था। और माइलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से परफेक्ट है। माइलेज आपके सामने ही है दोस्तों, ये देख लो। ये भी नहीं है कि मैं कोई ऐसे क्लच बीस के और माइलेज ला के दिखा दी आपको। कंटिन्यू में चल रहा हूँ, ऑन लाइव चल रहा हूँ और उसके अंदर आपकी माइलेज आपके सामने है दोस्तों। ये दिखाता हूँ मैं आपको, ये है दोस्तों अभी तक की माइलेज 29.3 की माइलेज है अभी फ़िलहाल। और ये चल के आ चुकी है 38 किलोमीटर। सो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और आगे का एक्सपीरियंस भी मैं शेयर करता हूँ आपके साथ कि क्या कुछ एक्सपीरियंस रहता है आगे 15 या 20 हज़ार पे। और उसके अलावा कुछ नई एसेसरीज़ होगी या कुछ नई चीज़ होगी तो मैं ज़रूर आपसे शेयर करूँगा। ठीक है दोस्तों, चैनल पे बने रहें। और एक परफेक्ट कार है क्रेटा, बिल्कुल क्रेटा के लिए जा सकते हैं दोस्तों। धन्यवाद।